نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال تبارك وتعالى في مقام آخر هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال تبارك وتعالى في مقام آخر قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله مولانا العظيم اس جگہ پر بہت بڑی بڑی شخصیات آئے ہیں، بیانات بھی کی ہیں۔ میں ایک مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک بار یہاں حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی، جس کو ہم علی میاں کہتے تھے، وہ بھی یہاں تشریف لائے تھے اور انہوں نے بیان بھی کیا تھا۔ ان لوگ حضرت بڑے حضرات کو تو معلوم ہوگا، لیکن وہ بھی یہاں آئے تھے۔ تو یہاں ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث اور شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی عثمانی صاحب دامت برکات، ان کی بیانات ہوتے ہیں، اور یہاں سیانت المسلمین کی اجلاس ہوتے ہیں، اجتماعات ہوتے ہیں، ان میں حضرت تانوی ہوتا رہے، حکیم الامت حضرت تانوی ہوتا رہے کہ بڑے بڑے خلفاء آئے ہیں، انہوں نے بیانات کی ہیں۔ تو میں یہاں بیٹھ کر مجھے یہ سوچ میں پڑ گیا کہ میں کیا کہوں گا۔ اور پھر یہاں حضرت مولانا فضل رحیم صاحب دامت برکاتہ بلا لیا، ان کی مٹی زبان اور ہنسمکھ چہرہ، اور وہ ہمیشہ آپ کے سامنے ہوتا ہے، تو آپ ان کی موجودگی میں اتنی مجھ جیسے ایک دیہاتی ایک آدمی جس کو سریقہ بھی نہیں آتا، وہ کیا بات کرے گا۔ لیکن حکم کی تعمیل میں ایک چند کلمات، چند باتیں یہ ہمارے طلباء سے عرض کروں گا۔ اللہ تعالیٰ جل جلالہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم وہ باتیں کریں جو ہمارے لیے، سب کے لیے مفید ہوں۔ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے یہ بات تو آپ سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں قرآن مجید میں، کہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو، اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے بنائی ہے۔ وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، اسی کی طرف سے ہے، اور یہ عقلاً بھی ثابت ہے، نقلاً بھی ثابت ہے، اور یہ اس کائنات کا، اتنی بڑی کائنات جو ہمارے لیے بنائی ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے عدل اور حکمت کے ساتھ ایسی لگی بندی قواعد بنائے ہیں جس طرح دو دو نے چار، سورج اور چاند،
ये पानी, ये हवाएं, जितनी चीजें हैं सब के सब ऐसे उसूल के मुताबिक चलते हैं कि इसमें दो दोने चार से कितना चलते हैं, इससे भी ज्यादा। आप सूरज को देखें, चांद को देखें, किस तरह किस तरह से जाते हैं, किस तरतीब से जाते हैं, और इस तरह पानी है, हवाएं हैं वगैरह वगैरह सारे। तो इस कदर अल्लाह ताला जरा जल्द कायनात में, पूरी कायनात में कायमन बिलकिश्त है, कायमन बिलकिश्त। अब जाहिर है कि जो चीज इंसान के लिए बनाई हो और इंसान के लिए बनाई हो और ऐसी आदल किस्त तक बनाई हो जिससे आगे कोई सूरत नहीं हो सकती, अल्लाह ताला ने ऊंट को इंसान के लिए बनाया है, मुर्गी भी बनाई है, गधा भी बनाया है, गधिया अपने हिसाब किताब के लिए है, ऊंट बड़े बड़े बार लेने के लिए है। अफला यंजुरून इलल इब्ल कैफ खुलिकत। अब आप देखें ऊंट को, ऊंट जैसा जितना बार उठाता है उतना जिस्म दिया, और उसको उठने बैठने का तरीका भी उसको सिखाया। इस तरह अगर वो गधे की तरह बैठता तो इस पर आप कैसे बार डालते हैं, आप मुझे बताएं। आठ मान बार वो लेता है, अगर कड़े कड़े उस पर आप लगाते हो तो नहीं लगा सकते, अगर बैठे बैठे गधे की तरह बैठता हो फिर लगाएं फिर भी उठ नहीं सकता, फिर तो पूरी इलाके को बुलाना पड़ेगा कि आ जाओ आज हमें बाहर उठाना है। तो आप देखिए जो चीज जिस काम के लिए बनाई है वो किस तरह नपी तुली चीज है। तो यहां से अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ताला ने इंसान को कैसी सलाहियत दी होंगी। लकद खलकना इंसान फी अहसन तकवीम। तो यहां से आप अंदाजा लगाएं, तो जब इस इंसान के अंदर वो चीज बिगड़ जाती है जिसको हम इंसानियत कहते हैं तो दुनिया में बिगाड़ आता है, क्योंकि दुनिया किसी की ख्वाहिशात पर नहीं चलती, किसी की तमन्नाओं पर नहीं चलती। ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला जल्ला जलालू का इतना महकम निजाम हो, इतना मजबूत निजाम हो और वो हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक चले। तुम्हारी ख्वाहिश और है, मेरी ख्वाहिश और है। तो इंसानों के लिए भी लगी बंदी जवाबित है जिसका आखिरी कड़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस पर नबूवत खत्म हो गई। तो मैं अर्ज ये करना चाहता कि हमारी ये कमजोरी है कि हम कहते हैं कि बस चूंकि हम मुसलमान हैं हमारे काम होते चले जाएंगे। तो ये मेरी हमारी अमानी है, अमानी तिल का अमानी हम, जिस तरह पिछली कौमें अमानी में मुबतला हो गई थी, तिल का अमानी हम, अमानी उस अर्ज को कहता है जिसकी उसको इस ख्वाहिश को कहते हैं कि जिसकी पुष्ट पर हकीकत न हो, झूठी आरज़ू, हम कहते हैं कि झूठी ख्वाब। तो अल्लाह ताला जल जल एक जगह फरमाते हैं लैसा भी अमानीकुम वला अमानी अहलिल किताब, न तुम्हारे ख्वाहिशात पर अल्लाह ताला फैसले करते हैं या कामयाबी का दारो मदार है, और न तुमसे पहले लोगों का अहले किताब का इनका इसका दारो मदार था। अल्लाह ताला के हाँ एक कानून है, उस पर चलोगे इखलास से चलोगे तो क्या होगा, फिर कामयाबी होगी, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु तुम्हारा साथ देगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला को दरख्वास्त की, दुआ की कि अल्लाह तूने फिरौन को ऐसे ऐसे कुव्वत दी है, माल दिया है, अस्त्र वगैरह वगैरह असबाब दिए हैं,
इसे सब कुछ ले लो, ये उस पर मुहर लगा लो। अल्लाह ताला ने फरमाई कि तुम्हारी दुआ को मैंने कबूल कर दिया, बस तपीमा क्या करो, वो काम इख्तियार करो जो तुम्हारी के बस में है, वो तो इख्तियार करो, डट जाओ। हम मुजाहरे करते हैं, हम वो रीलियाँ निकालते हैं और अपने बयानात में बड़े शोर शब हमने लगाया होता है, लेकिन जब वो मुजाहरा ख़त्म हो जाता है तो हमने कहा कि हमने बड़ा काम कर दिया, बस हम बैठ गए। उस मुजाहरे के पीछे कोई कुव्वत नहीं होती, कोई हकीकत नहीं होती। तो हमारा सारा जो जज्बा होता है, बड़ास होता है, वो कहाँ निकल जाता है? जो कुव्वत होती है, स्टीम होती है, वो खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला तब्दीलियां इसे नहीं लाते, याद रखें। तो आज जो हम इस कायनात में, इस दुनिया में हम फसाद देखते हैं, दिलों में फसाद है, इलाकों में फसाद है, कौम में फसाद है, मुल्क में फसाद है, पूरी दुनिया में फसाद है, पूरी दुनिया फसाद से भरा हुआ है, इसकी वजह ये इंसान है। अल्लाह ताला फरमाता है और हम इलाज के तरीके सोचते हैं कि क्या इलाज होना चाहिए। कोई कौमियत में इलाज ढूंढता है, कोई माल में इलाज ढूंढता है, कोई कहते हैं कि नाई में मुझ पर सह हो चुका है, आम लोगों के पास जाओ वहां इलाज ढूंढता है। अल्लाह ताला जल जलो बीमारी भी बताता है कि तुम्हारी हाथों की कमाई है, तुम्हारे लिए दुनिया बनाई गई है, जब तुम बिगड़ जाओगे तो बिगाड़ आएगा। तो इससे ये तो थोड़ी सी चीज है, थोड़ी सी बात, तुम्हारे बाज आमाल का जायका तुमको चखाया दिया जा रहा है, इसलिए कि ताकि लल्लम यरजीउन, ताकि ये लोग वापस आ जाए अल्लाह की तरफ। तो असल चीज क्या है कि हम बिगड़ जाते हैं, और हमारी बिगड़ने के लिए मैं बताऊंगा कि इसके हमारी इस्लाह के लिए आप लोग हैं, तुलबा है, उलमा है। याद रखे जितने उम्मतें पहली गुजर चुकी हैं, जब वो ठीक रास्ते पर थी तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान था, फद्दलतुकुम अलल आलमीन, तुमको मैंने क्या किया, पूरी आलमों पर, जहान वालों पर तुमको सुपर ताकत बनाया, तुमको फजीलत दी इलम के लिहाज से, अखलाक के लिहाज से, और दबदबे के लिहाज से, शान के लिहाज से। पर हमें भी फरमाया है वला तहिनू वला तहजनू वअंतुम अलऊना इन कुंतुम मोमिनीन, तुम हिम्मत मत हारो, थोड़ी दिल हिम्मत बन जाओ, तुम भी गालिब होंगे, आला होंगे, अगर तुम क्यों मोमिन, खिताब मोमिनों को है, खिताब मोमिनों को है कि अगर तुम क्या हो, सच्चे मोमिन हो, तो सच्चा मोमिन हो तो तभी होगा। तो इसके लिए जरिए आप हैं, सच्चे मोमिनों की जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक काम थे, वो तो आलमा के काम है, वही काम आलमा है, तुम उनकी वारिस हो। यतलू अलैहिम आयाती, जो लोगों पर अल्लाह ताला की आयतों को तिलावत करते हैं, वो तो आप करते हैं, लेकिन इस तिलावत के अंदर एक बात और छुपी हुई है, ये बात याद रखें। तला यतलू आपको पता है किस पीछे पीछे चल, कि इसकी हकीकत पर भी क्या हो, तुम रवा दवा हो, पढ़ते पढ़ाती भी हो, और उसको क्या हो, उस पर अमल भी करो। पहले कौमों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो लोग हक का तिलावत करते हैं,
वो इस किताब को कबूल करते हैं क्योंकि उस किताबों में ये किताब मौजूद है, इस किताब की पिशनगुइयाँ मौजूद हैं, इसलिए उस पर अमल करते हैं वो। अब देखो हम कौन लोग इतबा करते हैं, यहूद में से नसारा में से, जो अपनी किताब की तिलावत, ये हमारी किताब के बारे में नहीं कहा, जो अपनी किताब की क्या है वो ठीक तिलावत करते थे, उसके पीछे चलते थे, उसको मानते थे, तो क्या था तो वो इस किताब पर भी अमल करते। तो मैं एक आजिज़ाना दरख्वास्त करता हूँ कि तलबा को कि ये तो हो गया बात कि अब मुसलमान को अल्लाह ताला ने इस दुनिया के लिए भेजा है, उखरजत लिन्नास, इस उम्मत के बिगाड़ से दुनिया में बिगाड़ आएगी, इस दुनिया की इस्लाह से दुनिया में इस्लाह आएगी, क्योंकि अल्लाह ताला के पैगाम पहुंचाने वाले, समझाने वाले, उस पर चलाने वाले ये उम्मत है। जब ये सही तौर पर पैगाम नहीं पहुंचाएगा, नहीं समझाएगा, नहीं चलाएगा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहू दूसरी कौमों को इस पर मुसल्लत फरमाएगा, उसको जलील कर देगा। हमें अल्लाह ताला ने नहीं फरमाया कि तुमसे हम मुबल्लिगीन हो, हमें फरमाया दो जगह, अब देखेंगे, एक जगह फरमाया लितकूनु शुहदा अलन्नास, तुम उम्मत वसत हो ताकि लोगों पर गवाह रहो। आखिरत में तो होगा, तो आखिरत में कौन लोग गवाही देगा, जो जिसने दुनिया में गवाही दी होगी तब देगा। तो शहीद आपको पता है किसको कहते हैं, गवाह किसको कहते हैं, गवाही कौन दे सकता है, जो जिस आंख को चांद देखा होते हैं वो कहते हैं कि मैंने इन आंखों से चांद देखा है, ये नहीं कि मैंने सुना है। आप कबूल करोगे उसकी शहादत को, तो आपका ऐसा अल्लाह रब्बुल आलमीन पर यकीन हो, अल्लाह ताला के अहकाम पर यकीन हो जिस तरह दो दोने चार, ऐसी यकीन की बात तुम गवाही दे सकते हो। इसलिए हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अज़ान में कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर हम ये हम सिर्फ जुबान से कहते हैं, हमारी यकीन ना हो तो हमारी गवाही झूठी है। दूसरी बात, गवाह वो होता है जो जब यकीन होता है तो फिर वो अमल के खिलाफ, उस जो गवाही देता है उसकी मुखालिफत नहीं करता। थोड़ा पानी दे, ये पानी है, मैं कहता हूं कि ये पानी जहरीला है, जहरीला है बहुत, जो भी पिएगा वो मरेगा और एक घूंट से मरेगा, इतना खतरनाक पानी है। पी होगा हमारा कौल तबलीग हो गया हमारी, इस बच्चो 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 बिस्मिल्लाह। तुम मानोगे कि खतरनाक है, हमारी गवाही हमल ने क्या किया गलत साबित कर दिया। तो अमली लिहाज से, कल्बी लिहाज से हम गवाह हों, जुबान के लिहाज से गवाह हों और अमल के लिहाज से गवाह हों, ये हमारा काम है। और इसमें जिस तरह ये पूरी दुनिया, पूरी उम्मत मुस्लिमा दूसरी उम्मतों का दिल है गोया, क्या है, अगर ये खराब हो जाते हैं तो पूरी दुनिया के लोग खराब हो जाते हैं, लेकिन इस उम्मत के दिल कौन है, सवाल अब यह है, इस उम्मत का भी एक दिल है, इसीलिए उस दिल की कदर की जाती है, इसलिए इस दिल पर चीजों को कुर्बान किया जाता है, वो है उलमा। कौन है, इस उम्मत के दिल उलमा है। जब उलमा
अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेंगे, अल्लाह वाले होंगे, तो फिर क्या होगा? फिर उम्मत ठीक होगी। जब उम्मत ठीक होगी तो दुनिया ठीक होगी। लेकिन अगर हम भी दुनिया की तरफ चले गए, माल की मोहब्बत, मनसब की मोहब्बत और बड़ों की चपलूसियां करने लगे, मालदारों की चपलूसियां करने लगे, तो फिर याद रखें तुम उनकी दाम में आ जाओगे। अली खवास रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ए उलमा तुम बाज हो, बाज बाज जानते शहीन, तुम शहीन हो, इसको कोई बादशाह हाथ नहीं लगा सकता, बहुत ऊंचा उठता है, कोई इसको पकड़ नहीं सकता, बहुत ऊंचा उठता है, लेकिन शिकारी उसको पकड़ता है। शिकारी कैसे पकड़ता है? उसके लिए जाल बिछाता है, उसमें बुसीदा हड्डी रखती है, और बुसीदा वो ऊपर से दूर से देखता है, जब वो देखता है कि वो एक तो मुफ्त हड्डी है, मुफ्त शिकार है, तो उस पर ऊपर से जब पड़ जाता है, ये कोई चीज उसमें बांधी हुई होती है, तो जब आ जाता है तो उसमें फंस जाता है, बच्चों का खिलौना बन जाता है। वो कहते हैं कि तुम बाज हो, तुमको कोई हाथ नहीं पहुंचा सकता, किसी का हाथ नहीं पहुंच सकता, लेकिन अगर तुम इस दुनिया की मुर्दार पर आप आ गए तो फिर तुम आवाम का खिलौना बन जाओगे। एक बार मैं नमाज पढ़ता था किसी की जगह, तो वो कहते थे कि यहां कमेटी वाले ये बात करते हैं किस तरह करना चाहिए। अब इमाम को कहते हैं, इमाम पेशवा होता है, तो कमेटी वाले कौन थे? उसमें रिटायर कर्नल होगा, रिटायर क्या वो उसको क्या डॉक्टर होगा, इंजीनियर होगा, सारे जब बूढ़ी हो जाते हैं ये हमारे क्या हो जाते हैं, ये सरपरस्त बनते हैं। और फिर मुल्ला को कहते हैं, इमाम को, कि तुम हमारी मर्जी के मुताबिक चलोगे। तो ये इमाम लोगों को चलाते हैं या इमाम को लोग चलाते हैं? अब इमाम को इसलिए लोग चलाते हैं कि वो दुनिया के लिए आया है, वरना इस बात को कौन पकड़ सकता था? आप तलबा मेरी बात सुन रहे हैं, तुमने ऐसे बनना है। तुम जामिया अशरफिया के तलबा हो, पता है किसके को है? जामिया अशरफिया के तलबा हो, तुमको एक एक ऐसे बनना है कि बाज बनना है, दीन का बाज, तुमको कोई काबू न करे। तुम इसको अब ये कैसे बनोगे, सवाल ये है। याद रखें, एक है काली उलूम, आपने नाम सुना होगा काली उलूम की, फलान काल का आलिम है और फलान हाल का आलिम है, ये आपने सुना होगा। काल की इलम उसको कहते हैं, काली उलूम, जो जुबान से, तहरीर से, तकरीर से, आजकल ऑडियो से, और एक फितना वीडियो से, ये समझ में आती है। लेकिन हाली उलूम कतअन इन चीजों से नहीं आएगी, ये रहनुमाई तो करेगी, रहनुमाई करेगी, लेकिन वो आपको उसका मजा नहीं चखा सकते, उस पर तुमको पुख्ता नहीं कर सकते। मेरी जेब में एक आम है, तुलाबा ने आम देखा नहीं है तुम में से, आपने देखा है, ठीक है, हम करबुआ की बात करते हैं जहां ये चीजें नहीं होती। बच्चों को बुलाया कि तुमको आम की, मेरी जेब में नहीं है, कुछ कोई और वो बता दो कि आम ऐसा होता है, वो नहीं जो लिखा लिखा लिखते हैं ड्राइंग वाले, मेरे ड्राइंग में पांच जमात मैंने भी पढ़ी है, सात जमात है, तो ड्राइंग इसमें कहता था
कि आम लगाओ, आम मैंने बना दिया, ऐसा आम होता है, इसका ये जायका होता है, तोर्ष भी होता है और दरमियान में थोड़ा सा गुड़ भी डाला जाता है, इस तरह होता है। ये मैंने पिसके ये खवास है, ये खसियत है, ये खसियत, ये खसियत है, आपने जान लिया, तालबिल शायर का समझ गया वो कि ये ठीक है, सही है। लेकिन क्या उसने आम को देखा, चखा, मालूम किया, उसके मजा मालूम हुआ उसको? कतन नहीं। फिर भगवान आ गए, उसने बताया कि ऐसा होता है, ऐसा होता है, फिर भी नहीं समझेगा। फिर किसी ने उसकी वीडियो बताया, वीडियो उसमें बताया कि देखो ये बाग है, इस पे आम लगी हुई है, कितना मजेदार है, तुम चखो कितना मजेदार है। अगर वो उसको चखेगा वो बैल को, ये चुप्पी का है, कुछ भी नहीं होगा। अब वहां से एक गंवारा आदमी आ रहा था, वो मुल्तान से आया था, करबोह शरीफ आया था मुल्तान, आते हैं लोग वहां वोट लगाने के लिए, ये करश से आया करबोह शरीफ। तो ये उसने जेब में आम तक कहीं अपने लिए लाया था, तो कहा भाई क्या कर रहे हो? उसने कहा कि इस जहीन तरीन तालिब इल्म है, इसको हम ये आम की खवा क्या आम सिखाते हैं। कह रहे तुम पागल हो, ये देखो आम निकाला और कहो कि ये खाओ। ओहो, ये सारे झूठ बोलते थे, सच्ची बात तो ये है जो तुम्हारी जेब में थी। इसीलिए ही रहमतुल्लाह फरमाते थे कि हम हजरत आजी साहब रहमतुल्लाह के पास जब जाते थे, इसलिए नहीं कि उसी कोई किताब सीखते थे, लेकिन हमने जो कि वो मिठाइयों के खवास देखे थे, किताब में पढ़े थे, उस दुकान पर जाकर उस हमने वहां से खा लिए। तो ये है क्या हारी उलूम, हारी उलूम का तरीका क्या है? इलम तो होगा, रहनमाई करेगा तुम्हारा, जाहरी उलूम भी होंगे, और साथ दूसरी चीज कसरत जिक्र, तीसरी चीज सोहबत साले, सोहबत साले, चौथी चीज मुजाहदा। जब मुजाहदा करोगे ये मुजाहद से मिलेगा, वल्लज़ीन जाहदु फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। तो हमारे जो बुजुर्गान दीन थे वो देवबंद का ये चला आ रहा है कि उसमें ये दोनों उलूम की क्या थी, वो शामिल थे, उलूमी हाल की भी, उलूमी काल की भी। यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा किराम का हाल था कि वो उसमें उलमा, आप तो तरीके पढ़ते हैं, आप देखते हैं, सुनते हैं, उसमें जिसको नाम उलमा था, बाकी तो जो जरूरी जरूरी अहकाम थे वो तो सबको मालूम थे, नमाज का हुक्म मालूम था, नमाज कैसा होता है, पढ़ता पढ़ा जाता है, फराइज बजाय बजाय वाजिब वजिबात मालूम नहीं थे, बस जिस नबी के हमें देखा किस तरह पढ़ते हैं वही पढ़ने लगे। लेकिन जो बाकायदा आलिम थे उसमें सात याद हो जाएगा, फिर जब जोर लगाया तो दस पंद्रह, और जब और शामिल किया ये भी है ये भी है, तो तकरीबन तीस से ज्यादा नहीं होते थे। आप किताबों में ढूंढे काल की उलूम उलमा कितने थे, तीस से ज्यादा नहीं थे। अब देखिए किताबों को, लेकिन हाल की उलूम सबको हासिल थे, तस्किया सबका हो चुका था। तो आप लोगों को सिर्फ इल्म नहीं सिखाओगे, तस्किया भी सिखाओगे, तो आपको तस्किया की ज्यादा जरूरत है या नहीं? जिसने पढ़ानी हो हिदायत आखिरैन,
उसने खुद पढ़ा होगा नहीं पढ़ा होगा, उसका माया होगा नहीं होगा मार, जब उसका माया होगा तब पढ़ा सकेगा। सिर्फ ना वही पढ़ाएगा जो उसने ऊपर के उलूम हासिल किए होंगे। तो आप तो लोगों की इस्लाह पर ममूर है होने वाले हैं, आप अब रंगूट है चल रहे हो सीख रहे हो, तो आपको तो चाहिए कि आपका तस्किया बहुत बड़े पैमाने पर हो। क्या पांचवी क्लास को पढ़ाने वाला चौथी क्लास वाला होगा, तीसरी क्लास वाला होगा? कम से कम उन्हें दस तो पढ़े होंगे तब बताएगा। तो तुम्हारा तस्किया तो उसी ऊंचा ऊंचा होना चाहिए, और फलाह कदार मदार है किस पर? तस्किया पर है। कद अफलह मन तज़क्का वज़क्कर इस्म रब्बिही फसल्ला बल तुसिरूनल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुन वअबका। उसी बात पर आ गया अल्लाह ताला जल जलालुहु ने वही बात की कि यकीनन कामयाब हुआ जिसने तस्किया किया। तस्किया आजकल मुश्किल ही पेश आ रही है कि हम तसव्वुफ़ ने हमको क्या बनाया, एक वो भी एक रस्मी चीज बन गई। तस्किया ये है कि इंसान के दिल से हसद, शिर्क, निफाक सारी ये बीमारियां ये दूर हो जाएं, दुनिया की लालच मोहब्बत हो लेकिन आखिरत पर गालिब ना हो, आखिरत पर गालिब ना हो, ये सारी दूर हो जाए तो उसका दिल पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल जलालुहु की तरफ से फैजान होता है, तजल्ली होती है। गंदगियों में अल्लाह ताला, क्या तुम गंद शीशे में अजय तर डालते हो? बताओ, जिसके अंदर पखाना हो, जिस शीशे के अंदर, तुम उसके अंदर इतर डालोगे तो फिर अल्लाह ताला पर तुम कैसे गुमान करते हो? इन चीजों को दिल से पाक करो तो अल्लाह ताला जल जलालुहु की मेरा तजल्ली होगी, तुम्हारे अंदर रहम आएगा, तुम्हारे अंदर अदल आएगा, तुम्हारे अंदर अमानत आएगी, तुम्हारे अंदर सदाकत आएगी, तुम सच होंगे, तुम पर एतमाद किया जाएगा। तो ये तस्वीर क्या हो गया, अभी आपकी संवर गए, क्या गया? आप संवर गए, आपका कल्ब सलीम बन गया, आपकी दुनिया नजर आएगी लेकिन दुनिया से आगे तुम्हारी नजर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर जाएगी। कि ताकत वाला वही है, कुदरत वाला वही है, इसलिए पूरी दुनिया मिलकर तुमको नहीं झुका सकता। ये झुकाते हैं इसलिए झुकाते हैं कि तुम चीजों को देखते हो। और जो शख्स इस चीजों की जिसकी नजर आर पर हो जाती है किसको देखता है? अल्लाह ताला की ताकत को देखता है, अल्लाह ताला की जात को नहीं, अल्लाह ताला की ताकत को देखता है, अल्लाह ताला की हिकमत को देखता है, अल्लाह ताला की कुदरत को देखता है, अल्लाह ताला की इस देखते हैं कि पूरी कायनात अल्लाह के हुक्म से चल रही है, इस बात का इसका दिल देख ले। हाजी गलूम हासिल हुआ क्या? फिर ये आदमी किसी मखलूक के सामने सर झुका सकता है? फिर डर सकता है? नहीं डर सकता। वो कहते हैं मैं अकेला तुम्हारा सब दुनिया से लड़ता हूं, पूरी दुनिया से, उसको पता है कि पूरी दुनिया खुदा के हाथ में, धरेगा कैसे? तो ये जब इसके अंदर ये बात आ गई तो ये रंग इलाही है, क्या है? अल्लाह का रंग है, अल्लाह की दीन का रंग है। ये सहाबा किराम सबको हासिल था, सिबगत अल्लाह, अल्लाह ताला का रंग। वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, अल्लाह ताला से किस किस का रंग अच्छा है, ये कैसे हासिल हुआ? वनहनु लहु आबिदून, हम सिर्फ यही कह के वनहनु आबिदून लहु। आप जानते हैं हसर के मान में भी जानते हैं वनहनु लहु आबिदून, हम सिर्फ उसी की बंदगी करते थे क्योंकि हमारे सामने सिर्फ वही था, मखलूक नहीं थी, हम सिर्फ खास उसकी बंदगी कर रहे थे। तो उसकी इस बंदगी से हम परी रंग चढ़ गए। तो आप हजरात तुलबा एक तो ये काम करें
कि शुक्र करें कि अल्लाह ताला ने आपको अपने दीन के लिए मुंतखब फरमाया, कहो कि अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात ये कि अब इसकी कदरदानी करो, ऐसा ना करो कि मेरा भाई तो डॉक्टर बन रहा है या मैं क्या बनूंगा, फार होगा, पैसा नहीं होगा। आपको पता है जो लोग नौकरियां करते हैं, नौकरियां उसको दो वक्त का रोटी बमुश्किल मिलता है, तुमको दो वक्त की रोटी मिलती है नहीं मिलती। जब आप तलबा है, आपके इतना वजीफा मिलता है कि दो वक्त रोटी आपको मिलती है, मिलती है, अल्हम्दुलिल्लाह मिलती है। तो जब आप आलिम बन जाओगे तो इसको क्यों तसव्वुर करते हो कि जब मैं आलिम बन जाऊंगा फिर क्या करूंगा, वही रब तुमको ये खिलाएगा। तो शुक्र करो, ये ना कहो कि फलान डॉक्टर बन रहे हैं और मैं कमजोर काम कर रहा हूं। भाई तुमको अल्लाह ताला की नुमाइंदी बन रहे हो और वो पेशाब टेस्ट करेगा, कौन बेहतर है? वो फौजी जनरल बन जाएगा, वो तो तुम्हारा चौकीदार है। तो घर वाला मालिक क्या होते अच्छा होता है या चौकीदार अच्छा होता है? मालिक। तो अपने आप को सवारो, फिर वाकई ये लोग आपकी जूती में आ जाएंगे। लेकिन अगर आपकी दिलों में दुनिया हो तो फिर तुम उनकी जूते में जाओगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कद अफलह मन तज़क्का वज़क्कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला बल तुसिरून अल-हयात अद-दुनिया। तुमको जो तज़किया हासिल नहीं हो रहा है, इसकी वजह यह है कि तुम दुनिया पर, आखिरत पर दुनिया को तरजीह देते हो। दुनिया की इंसान की जरूरत है, लेकिन जब मुकाबला आ जाता है तो तुम किस पर तरजीह देते हो? हमारे उस्ताद मोहतरम शहीद रहमतुल्लाह अलैह मौलाना हसन जान साहब रहमतुल्लाह अलैह हमें एक किस्सा सुनाते थे, बड़ा ज़बरदस्त। वो कहते कि हमारे यहाँ आपके यहाँ तो अच्छे लोग हैं, हमारे यहाँ भी अच्छे लोग हैं, लेकिन वो मुर्गों को उड़ाते हैं, मुर्गा चल कुलंगा चलते ना वक्त, वो मुर्गों को उड़ाते हैं और वो बड़ी ऐसी महबूब रखते हैं। तो उसने कहा कि एक आदमी के पास लड़ाका मुर्गा है और दूसरा उसके पास इसका अकलौता बेटा है, जिसने बहुत अल्लाह से मांगा है कि अल्लाह मुझे बेटा दे दिया, उसको बड़ा महबूब बेटा दे दिया, और दोनों कुएं में गिर गए। बच्चा भी गिर गया, कुलंगा चर भी गिर गया, मुर्गा भी गिर गया। अब ये जब नीचे जाएगा, अगर मुर्गे को उठाता है मुर्गे को तो बच्चा मर जाता है, अगर बच्चे को उठाता है तो कौन मर जाता है? तो फिर वो मुर्गा मर जाता है। तो अब जिसको उठाएगा तरजीह देगा। इस तरह तुम्हें दुनिया भी चाहिए, आखिरत भी चाहिए। तो जो लोग जब मुकाबला आ जाता है आखिरत को ले लेते हैं, अल्लाह ताला के हुक्म को ले लेते हैं, तो इसने आखिरत को तरजीह दी क्या किया दुनिया पर। तो आप हमेशा क्या करें, दुनिया पर आखिरत पर दुनिया को दुनिया पर आखिरत पर दुनिया दुनिया पर आखिरत को तरजीह दिया करें। ये बात आप अपनी तब तुम्हारी इस्लाह भी हो जाएगी। अगर कभी कभी ऐसा लोग होते हैं कि वो बैद भी हो जाते हैं, पीरों के पास भी जाते हैं, इसलिए जाते हैं कि मैं खलीफा बन जाऊं। ये तो ये भी दुनिया है, नहीं सिर्फ मैं क्या बन जाऊं, मैं रब की खुशनूदी हासिल करूं, मैं रब वाला बन जाऊं बस, कि मैं रब कहे कि ये मेरा है रब। तो इसके लिए बेहतरीन लोग आप हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जामिया शरीफिया में तो ये चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं, पकाई जाती हैं, तुमको अल्हम्दुलिल्लाह आपके अखलाक भी संवारने की कोशिश करते हैं। लेकिन इसके बाद एक बात को आप और भी ख्याल में रखना है
कि जिस चीज को तुम हासिल करते हो उसको एक सुई से हासिल करो, शुक्र करें। इस शुक्र का तकाजा ये है कि उसको एक सुई से हासिल करो। आपने, आपकी वालिदैन ने आपको भेजा है इल्म के लिए, ऐसा ना हो कि आप जिस तंजीम का भी जलसा हो तुम उसमें जाते रहो, ये तुम्हारे जलसे तुमको खराब करेगा, याद रखिए। खफा ना हो जाओ, ये सारे जलसे वलसे वाले होते हैं। लेकिन साफ साफ बात इसलिए कहूंगा कि जब किसी का जलसा होता है आप इसमें जाते हैं तो 15 दिन से पहले कह देंगे कि भाई इतना जगह जलसे हमें जाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, असबाक की तरफ तुम्हारा ज़हन नहीं जाएगा, उस जलसे की तरफ तुम्हारा ज़हन होगा। जब वो जलसा खत्म हो जाए फिर कहते हैं कि फलान ये बात की, फलान ये बात की, फिर 15 दिन उसी पर गुजर जाएंगे, तो क्या कितने हो गए, 30 दिन तो चले गए। फिर आगे फिर जलसा होगा किसी का, तो तुम पढ़ोगे कहाँ? बस ऐसा करो कि तुम किताब को जानो, उस्ताद को जानो, बस इंशाअल्लाह आपके इल्म में तरक्की होगी। आप उन बुजुर्गों की जिंदगियों को पढ़ रहे हैं, ये लोग जिन्हें अल्लाह ताला से, जिनसे अल्लाह ताला ने काम लिया है, वो आप देखेंगे उसका सर किताब से नहीं उठ रहा था। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमाए। सर से ऊपर है क्योंकि मैं खुद भी यहाँ तो बड़े बड़े, मैंने कहा पहले कहा कि लोग आए हैं उनकी आपको इजाज़ती भी दी हैं, अब इजाज़ती क्या होगा, लेकिन आपने दरख्वास्त की है तो मैं आपको अर्ज करता हूँ। मुझे जो मेरा उस्ताद था किताबों का, हदीस शरीफ का, वो था मौलाना हसन जान शहीद रहमतुल्लाह थे, आपका नाम सुना होगा। उसने तो हमें इजाज़त दी थी, फिर हज़रत शेख रहमतुल्लाह कि उसके अल्लाह ताला उसके दिल में डाला होगा, तो उसने मुझे बैत के साथ के करीब ही इजाज़त दिया। मुझे इलम हासिल करने का मौका उस वक्त नहीं मिला था। जब फैसलाबाद में वो आए थे उस वक़्त में मिश्कात पढ़ रहा था, तो उस वक्त वो तलबा को इजाज़त दे क्योंकि मिश्कात वाले भी बैठ जाए उसको भी दे दूंगा, तो उसमें मैं पढ़ने वाला था, पढ़ा नहीं था, मैं एक बैठ गया, मुझे भी इजाज़त दे। तीसरी बात यह कि आपके यहाँ करीब हज़रत मौलाना अब्दुल हलीम साहब चिश्ती रहमतुल्लाह दौलत हज़रत को वफात हो गए, वो शौहा में आया था, शौहा में महंगू में जलसा था, उसने हमें मुझे खुद वो सनद दी कि हमारा सनद आपने, उसने भी दी। मैं था मेरे साथ, मैं मौलाना मुफ्ती सैयद अदनान का हिस्सा साहब से थे, और हमारे बेटे ज़ुबैर शाह साहब यहाँ मौजूद हैं, वो भी थे। मेरे दिल में वैसे एक तड़प थी कि उस हजरत मेरे उस्ताद हैं, मेरे साथ बहुत मोहब्बत करते हैं, आप लोगों ने महसूस भी किया होगा, जिसने भी अब करीब से उसको देखा है बड़ी यानी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला जल जलालू इसको हमसे नाराज़ न कर दे, क्योंकि हम देहाती लोग हैं, हमारी हमें बातें भी नहीं आती। तो मेरे दिल में ये शौक था कि मुझे उस्ताद, कभी मुझे ऐसे शौक कम नहीं पैदा होता, लेकिन उसके बारे में शौक पैदा होगा कि मुझे इजाज़त दे दे हदीस की। तो हज़रत मैं तो कुछ कह नहीं सकता था, तो मौलाना अदनान का हकील साहब ने कहा कि हज़रत कर आप हमें इजाज़त दे दें हदीस की। हम तीनों वहाँ बैठे थे, गालिबन कोई चौथा नहीं था दफ्तर में, तो उसने कहा मैं वज़ू करता हूँ, तो वज़ू ताज़ा कर लिया, आ गया। फिर उन्होंने हमें बताया, उन्हें इतनी किताब दे दी हमें, ये किताब मुझे जितनी इजाज़तें मिली हैं वो उसको सऊदी अरब की उलमा ने, वहाँ से जो बाहर के उलमा थे वगैरह, बहुत से मुहदिसीन थे, उसने मुहदिसीन थे, उसने उनको इजाज़त दी थी, तो उन्हें सारे के सारे एक किताब में जमा की थी,
और वो हमें किताब जो उसने उसको इसका शेख ने उसको जो सऊदी अरब में था उसने दिया था, वो उसका अपना जो किताब था वो हमें दे दिया कि हम आपको इजाज़त दे देते हैं। एक मुझे दे दिया, एक उसने तो फिर से दे दिया और एक जुबैर साहब को दे दिया, तो हजारत भी मुझे हासिल हो चुकी है। तो मुझे जितनी इजाज़तें मिली हैं मैं सब उन दौरदीस वालों को देता हूँ जब दौरा पढ़ रहे हैं, लेकिन बशर्त ये कि वो अपने अकाबिर के रास्ते पर चलते रहें। خير برية محمد وآل طيبين الطاهرين إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم عنت الوجوه للحي القيوم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين يا الله هم سبكم معا فرما دے اپنا صحیح اور قوی تعلق نصیب فرمائے یا اللہ ہم سب کو اپنا قرب خاص عافیت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ نصیب فرمائے یا ارحم الراحمین یا رب العالمین اس مدرسے کو اس ادارے کو اس کی شاخوں کو یا اللہ تمام مدارس کو یا اللہ علم رشد اپنی محبت اپنے ذکر رب العالمین ہر خیر کا مرکز بنا دے ہر خیر کا مرکز بنا دے کہ پوری دنیا کو یا اللہ ان سے دنیا کو یا اللہ سراب ہو جائے اس کی خیرات و برکات سے سراب ہو جائے یا اللہ اس کے جتنے اساتذہ ہیں یا رب العالمین اس کو اور مزید محبت کے ساتھ شوق کے ساتھ یا اللہ جب اخلاص کے ساتھ یا اللہ اس کو پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے جتنے طلباء ہیں یا اللہ سب کو عالم بعمل بنائے سبحان ربک رب اس مدرسے کی یا اللہ جتنی ضروریات ہے سہولیات سے اپنی خزانے غیب سے پوری فرما دیں سبحان ربک رب